सिस्टम फाड़ देंगे। क्या रे भिख मंगिया, जूस पिला दो। अब देख तू। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ये फंस गया सी है। ये क्या हो गया? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? माँ खराब हो जाएगा। मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। मैं इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। इसकी माँ का गाड़ी स्टार्ट कर। तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। आइए देखते हैं, मजा आएगा। रुको जरा। मजा आया नहीं? जब बेइज्जती है इसका कारण नरेंद्र मोदी है।